ચાલુ છે ને ડૂઠી ઉઠા ચાલુ છે इसलिए मुझे टप्पू की बहुत चिंता हो रही है। ओहो, इसमें चिंता करने की क्या बात है? आपको चिंता ही करनी है પેકિંग તો કરે છે क्योंकि वो टप्पू को लेकर दुकान पर गए। अरे पर अंजलि जी, वो तो बच्चा है। मीन्स के ना समझे तो वो तो बड़े हैं ना। पता नहीं, मेरा टप्पू भी जाने वाला है। हे भगवान, उसने खाना खाया होगा कि नहीं? सोसाइटी में पीते हुए तो 10 बार होगा। એક જ છે રીગા अच्छा बनेगी फ्री है कि मैंने अरे भाई मुझे उनको 50,000 रुपया देना है और आज मैं भार्गव जा रहा हूँ। पैसे की कोई जल्दी नहीं है। आपको भार्गव जाना है ना? अब जाइए ना। બ્લેન્ડની માં ચપ્પુ જ લઈ લે ને કાટર વાળું બી હારું પડશે નહીં કાપાય એવું જ નહીં कुछ 50,000 देने हैं। मैंने उनसे ना बोलिए। आपने तो कहा था मुझे डिस्टर्ब मत करना। रुक जाइए। ये आप क्या कर रहे हैं? आपने कहा था कि आप टप्पू को दुकान पर काम के लिए ले जा रहे हैं और आप यहाँ इसे बांध रहे हैं। उसे बांध भी नहीं, खाना खाने की जरूरत है। देखो, ये देखो, कितना पतला हो गया। अरे इसको दुकान में आए हुए सिर्फ 3 घंटे हुए हैं मेरा 3 घंटे में कोई पता नहीं होता है एक माँ की नजर में देखो, तब आपको पता चलेगा कि काम कितना पतला हुआ है। अच्छा वो सब छोड़ो ये बताओ तुम दुकान में क्यों आई हो मेरी बेटी के लिए खाना लेकर आई हूँ। टप्पू, मेरे ऑफिस से कोई खाना खिला दो। चल, चल। अरे ये क्या कर रही हो दया तुम आपको तो पता है, टप्पू को टीवी देखते देखते खाने की आदत है, मैं इसलिए ले चलना है। तुम्हारे दिमाग में अक्ल है दुकान में कोई कस्टमर आएगा तो ऐसा लगेगा उस होटल में लेके खिला उसको બટાવ પડે ને તો પછી ગરમ ગરમ થઈ રહેલો આખું ઝાડું